हेलो गाइस, वेलकम टू आवर लर्निंग अबाउट मेडिसिन चैनल। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक ऐसे सिरप के बारे में जो खांसी, सर्दी, जुखाम और एलर्जी में इस्तेमाल की जाती है। वो है ग्रिलिंगटस सिरप के बारे में। तो इसी सिरप के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। उसके कंपोजिशन के बारे में, यूजेस के बारे में, साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, प्रिकॉशंस के बारे में पूरी जानकारी। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड एंड तक वीडियो ज़रूर देखिए। तो चलिए जानते हैं ग्रिलिंगटस सिरप के कंपोजिशन के बारे में। जैसे कि इसमें डेक्स्ट्रोमिथॉर्फन होता है जो खांसी को रोकने में मदद करता है। उसके बाद फिनाइल एफ्रिन होता है जो कि नाक की बंदी कम करता है, नेज़ल कंजेक्शन। उसके बाद क्लोरफेनिरामिन मेलेट होता है। ये एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है। छींक आना, पानी बहने से राहत देती है। तो ये थे कंपोजिशन के बारे में। उसके बाद बात करते हैं ग्रिलिंगटस सिरप के यूजेस के बारे में। कहाँ इस्तेमाल होती है? ये जो दवाई है सूखी खांसी के लिए इस्तेमाल की जाती है। उसके बाद नाक बंद होना, उसके बाद सर्दी और जुखाम में भी इस्तेमाल की जाती है। उसके बाद एलर्जी के लक्षण जैसे कि छींक, पानी आना, गले में खुजली, गले में इरिटेशन के लिए भी इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं। तो ये थे ग्रिलिंगटस सिरप के यूजेस के बारे में। उसके बाद ग्रिलिंगटस सिरप के साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो इससे नींद आ सकती है, चक्कर भी आ सकती है, मुंह सूखना, ज़्यादा लेने पर पेट दर्द या बेचैनी महसूस होती है। तो इसीलिए आपको ग्रिलिंगटस सिरप का ज़्यादा इस्तेमाल करना नहीं है। आपको डॉक्टर की सलाह से ही प्रॉपर डोज लेना है। तो ये थे साइड इफ़ेक्ट्स की। उसके बाद ग्रिलिंगटस सिरप को कब नहीं लेना चाहिए? हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही इस सिरप का इस्तेमाल करना है। छोटे बच्चों को डॉक्टर की सलाह बिना नहीं देना है। उसके बाद अगर आपको हाई बीपी, डायबिटीज़ हो या हार्ट प्रॉब्लम हो तो डॉक्टर से पूछकर ही इसका इस्तेमाल करना है। उसके बाद प्रेग्नेंट या ब्रेस्ट फीडिंग महिलाओं को सावधानी से ही लेना चाहिए। इसीलिए आपको डॉक्टर की सलाह से ही प्रॉपर डोज लेना है। उसके बाद ये जो दवाई है खांसी दबाने वाली दवाई है। इसका इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से ही करना है। डोज हमेशा डॉक्टर बताए वैसे ही लेना है आपको। उसके बाद ओवरडोज से प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये थी पूरी जानकारी ग्रिलिंगटस सिरप के बारे में। एक कप सिरप खांसी और जुखाम में आराम देता है, लेकिन हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करना है। तो ये थी पूरी जानकारी ग्रिलिंगटस सिरप के बारे में। आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में दी गई है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और ऐसे ही और मेडिसिन वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू।